हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल आर एन मेडिकल। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे टस्क्यू डीएक्स सिरप के बारे में। तो दोस्तों टस्क्यू डीएक्स सिरप डॉक्टर के द्वारा निर्धारित की जाने वाली दवा है जो मेडिकल स्टोर पर टैबलेट, सिरप, लिक्विड दवाओं के रूप में मिलती है। टस्क्यू डीएक्स सिरप का उपयोग कुछ अन्य बीमारियों के लिए किया जा सकता है जिसके बारे में वीडियो में आगे बताऊंगा, और इस वीडियो में आपको इसके बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगा, डोजेस के बारे में, इस्तेमाल करने का तरीका क्या होता है, इसका साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में, टस्क्यू डीएक्स सिरप से संबंधित चेतावनियों के बारे में भी बताऊंगा, टस्क्यू डीएक्स का अन्य दवाओं के साथ नकारात्मक प्रभाव क्या होता है उसके बारे में बताऊंगा, किन बीमारियों के साथ टस्क्यू डीएक्स सिरप नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों ये सब जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल आइकन जरूर दबा दीजिए, जिससे कि मैं नई नई वीडियो बनाऊंगा वो आप पास जाती रहे। तो दोस्तों पहले बात करते हैं सर्दी, जुकाम, बंद नाक, खांसी, सूखी खांसी। टस्क्यू डीएक्स इन बीमारियों के इलाज में काम करती है। अब बात करते हैं टस्क्यू डीएक्स सिरप के डोजेस के बारे में। तो दोस्तों यह आपको खाना खाने से पहले या बाद में दे सकते हैं। और दोस्तों अगर आप 18 साल के हो तो 10 ml सुबह शाम लेनी चाहिए, और अगर आप 12 साल के हो तो यह आपको 5 ml सुबह शाम लेनी है, और अगर आप वयस्क हो तो यह आपको 10 ml लेनी है, और अगर आप बुजुर्ग हो तो भी यह आपको 10 ml ही लेनी है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में, जैसे कि मतली या उल्टी, नींद में बेचैनी, अपच और घबराहट, थकान, मुंह सूखना, धुंधली दृष्टि, ये साइड इफ़ेक्ट्स आपको हो सकते हैं। अगर आपको ऐसा कुछ लगता है तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लें। अब बात करते हैं टस्क्यू डीएक्स सिरप से संबंधित चेतावनियों के बारे में। पहला, क्या टस्क्यू डीएक्स सिरप का उपयोग गर्भवती महिला के लिए ठीक है? गर्भवती महिलाओं को टस्क्यू डीएक्स सिरप का सेवन करना है तो वह उससे पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें, और डॉक्टर से इसके यूज़ करने का सही तरीका और इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जान लें, क्योंकि बिना किसी डॉक्टर की सलाह के इसका इस्तेमाल करना खतरनाक हो सकता है। दूसरा, क्या टस्क्यू डीएक्स सिरप का इस्तेमाल स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए ठीक है? स्तनपान कराने वाली महिलाओं पर टस्क्यू डीएक्स के घातक साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, इस कारण डॉक्टर से पूछे बिना इसका इस्तेमाल ना करें। तीसरा है टस्क्यू डीएक्स सिरप का प्रभाव गुर्दे पर क्या होता है? टस्क्यू डीएक्स सिरप का लेने से बाद साइड इफ़ेक्ट महसूस हो सकते हैं। आपको भी दवा से कोई साइड इफ़ेक्ट महसूस हो तो दवा ना लें और इस बारे में डॉक्टर से पूछें। चौथा है टस्क्यू डीएक्स सिरप का जिगर, लीवर पर क्या असर होता है? टस्क्यू डीएक्स सिरप का साइड इफ़ेक्ट आपके लीवर पर कम पड़ेगा। आप इसे डॉक्टर से बिना सलाह लिए भी ले सकते हैं। पांचवा है, क्या हृदय पर टस्क्यू डीएक्स सिरप का प्रभाव पड़ता है? हृदय के लिए टस्क्यू डीएक्स के साइड इफ़ेक्ट्स बहुत कम मिलते हैं। अब बात करते हैं टस्क्यू डीएक्स सिरप के नकारात्मक प्रभाव के बारे में। टस्क्यू डीएक्स को इन दवाओं के साथ लेने से गंभीर साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। एप्टोइन टैबलेट, फ्लूनिल, ऑलेंज प्लस टैबलेट, इन दवाओं के साथ इसको लेने से सब गंभीर साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। अब बात करते हैं कि टस्क्यू डीएक्स को किन बीमारियों में नहीं लेना चाहिए, सावधानियां क्या रखनी चाहिए। लीवर रोग में इसको नहीं लेना चाहिए। गुर्दे की बीमारी हो तब भी टस्क्यू डीएक्स सिरप को नहीं लेना है। हृदय रोग, अगर आपको इनमें से कोई भी बीमारी है तो टस्क्यू डीएक्स को ना लें, क्योंकि इससे आपकी स्थिति और बिगड़ सकती है। अगर आपके डॉक्टर उचित समझते हैं तो आप इन रोग से ग्रसित होने के बावजूद टस्क्यू डीएक्स सिरप ले सकते हैं। और यह वीडियो सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए थी। कृपया करके आप खुद कोई भी दवा ना लें। अगर कोई दवा यूज़ करना चाहते हैं तो अपनी डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, और यह वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे कि सबको यह नॉलेज मिल सके।